वाहे गुरु साहिब जीओ, कबीर ना मोह छान न छपरी, ना मोह कर नहीं गाऊं, मत हर पूछे कौन है, मेरे जात ना नाम। कबीर मोहे मरने का चाओ है, मरों ता हर कै द्वार, मत हर पूछे कौन है, परा हमारे बार, मत हर पूछे कौन है, परा हमारे बार। वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह। तन तन सतगुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे सतगुरु पातशाह जी दे पावन चरणा विच विराजमान गुरु प्यार वाले गुरु सवारी सत्संगी जनों, बाबा कबीर साहब जी दे पावन सलोकां नूं आपां लड़ीवार विचार रहे हां। ये जो आपां पाठ सरवण कीता है, उचारण कीता है, श्लोक नंबर 60 और 61, इन्हां नूं गुरमुखो अज आपां समझण दा विचारण दा यतन करांगे। साडे यतन ही नहीं सारिआं दे सही अर्थ, जिवें गुरु हरगोबिंद साहिब पातशाह जी ने गुरमुखो सिखां ने बेनती की, पातशाह जप जी साहब की बाणी के अर्थ दसो। तो गुरु हरगोबिंद साहब पातशाह जी ने सिखां नूं जप जी साहब जी की सारी बाणी के अर्थ समझाए। गुरु हरगोबिंद साहब देखो जोत ने, गुरु नानक साहब पातशाह उन्हां दा रूप नहीं। सारे बाणी दे अर्थ सुने, कह लगे पातशाह की ये अर्थ बिल्कुल अंतम ने सही ने। गुरु हरगोबिंद साहिब पातशाह ने गुरमुख जो समाप्ति की इन्ह अर्थां दी, ते कह लगे भाई सिखो जिनी गुरु नानक साहब जी ने तरस कीता रहमत की उन्ने अर्थ असां कीते ने, सही अर्थ केवल गुरु नानक साहिब पातशाह आप ही जानते हैं। जे गुरु हरगोबिंद साहब यह कह रहे हैं भी खीरले अर्थ केवल गुरु नानक साहिब पातशाह जानते हैं, ये गुरमुख मनुखी दावा तो हो ही नहीं सकता कदे। इस करके ये अपने यतन ने बाणी को समझ। धन गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह बाबा कबीर साहब जी की बाणी, कबीर ना मोह छान न छापरी। हुण इत्थे मोह है जिहड़ा उहनूं दो मात्रा लगियां होईयां ने, घोड़ा भी लग्या होया औंकड़ भी लग्या होया, जिहड़ियां संगत रोजाना हाजरी भरन वालियां ने। इह गुरमुखो चाल हुंदी है जिहड़ी शब्दां दी, उहदे अनुसार मात्रा नूं घटा के वधा उस चाल नूं पूरा किया जाता है। तो एक मात्रा जिहड़ी है विद्वान कहिंदे ने घटा के ये उच्चारण करनी चाहीदी है। तो आम तौर उत्ते असीं मोहे शब्द का उच्चारण करते हाँ, इस करके इत्थे उल्टा करना है मोह, जिहड़ा कि सौखा जिहा तरीका, एक जदों भी एक अक्खर नूं दो मात्रा आ जाण शब्द नूं
ਜੋ ਅਸੀਂ ਰੈਗੂਲਰਲੀ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਉਚਾਰਨ, ਉਸ ਤੋਂ ਉਲਟਾ ਕਰਨਾ ਬਸ। ਨਾ ਮੋਹ ਛਾਨ ਨਾ ਛਾਪਰੀ, ਨਾ ਮੋਹ ਘਰ ਨਹੀਂ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਛੰਨ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਛੱਪਰੀ ਹੈ, ਨਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਘਰ ਹੈ, ਨਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਗਾਉਂ ਹੈ। ਮਤ ਹਰ ਪੁੱਛੈ ਕੌਣ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਜਾਤ ਨਾ ਨਾਉ। ਨਾ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਜਾਤ ਹੈ, ਨਾ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਕੁੱਲ ਹੈ, ਨਾ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਨਾਂ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਤਾ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਦੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਅਤੇ ਪੁੱਛ ਲਵੇ ਹਰ ਕੌਣ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ, ਪੁੱਛ ਲਵੇ ਕਦੇ ਪਰਮਾਤਮਾ। ਆਪਾਂ ਭਾਵ ਨੂੰ ਤਿਆਗਣ ਦੀ ਗੱਲ ਗੁਰਮੁਖੋ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੈ ਇੱਥੇ। ਜਿੰਨੇ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਸੌਖਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝੀਏ। ਇੱਕ ਬਚਨ ਦਾ ਭਗਤ ਬਾਬਾ ਰਵਿਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਇੱਕ ਇੱਕ ਗੁਰਮੁਖੋ ਆਦਤ ਪਾਈਏ, ਜਿੰਨੇ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਆਦਤ ਪਾਈਏ ਵੀ ਹਰ ਇੱਕ ਬਾਣੀ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨੂੰ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਪਣੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਰਤਾਂਤ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾ ਕੇ ਦੇਖੀਏ, ਫਿਰ ਗੱਲ ਹੋਰ ਪਕੜ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਛੰਨ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਜਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਗਾਉਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿੰਨੇ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਆਦਤ ਲਾ ਕੇ ਦੇਖੀਏ ਵੀ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਘਰ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਗਾਉਂ ਪੱਕਾ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਪੱਕਾ ਘਰ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਪੱਕਾ ਨਾਂ। ਲਾ ਕੇ ਦੇਖੀਏ ਨਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਗੱਲ ਪਕੜ 'ਚ ਫਿਰ ਆਏਗੀ ਵੀ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਘਰ, ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵੀ ਘਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੋਲ, ਜਾਂ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਕੋਈ ਗਾਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਇਹ ਗੱਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੈ ਸਭ ਕੁਛ। ਪਰ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਭੁਲੇਖਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਮੇਰਾ। ਔਰ ਇਹ ਭੁਲੇਖਾ ਚੁੱਕਿਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਬਚਨ ਭਗਤ ਬਾਬਾ ਰਵਿਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਣੀ ਕਿਆ ਮੇਰਾ ਕਿਆ ਤੇਰਾ। ਇਹ ਬੰਦਿਆ ਸੋਚ ਤਾਂ ਸਹੀ ਵੀ ਕੀ ਤੂੰ ਤੇਰ ਮੇਰ ਬਹੁਤ ਕਰਦਾ, ਆ ਤੇਰਾ ਆ ਮੇਰਾ, ਆ ਤੇਰੀ ਜਾਤ ਹੈ ਆ ਮੇਰੀ ਜਾਤ ਹੈ, ਆ ਤੇਰੀ ਕੁੱਲ ਹੈ ਆ ਮੇਰੀ ਕੁੱਲ ਹੈ, ਆ ਤੇਰੇ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰ ਆ ਮੇਰੇ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰ, ਆ ਤੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ। ਬੜੀ ਤੇਰ ਮੇਰ ਕਰਦਾ ਤੂੰ, ਅੰਦਰੋਂ ਅੰਦਰੋਂ ਕਿਤੇ ਠੰਡੇ ਦਿਮਾਗ ਨਾਲ ਸੋਚ, ਪ੍ਰਾਣੀ ਕਿਆ ਮੇਰਾ ਕਿਆ ਤੇਰਾ, ਕੀ ਮੇਰਾ ਅਤੇ ਕੀ ਤੇਰਾ, ਕਿਤੇ ਸੋਚ ਕੇ ਤਾਂ ਦੇਖ। ਕਿੱਥੋਂ ਆਰੰਭ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਆਰੰਭ ਤਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਕਰਦਾ, ਸਰੀਰ ਤੋਂ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਆਹ ਮੇਰਾ ਸਰੀਰ ਹੈ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਘਰ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਜ਼ਮੀਨ ਜਾਇਦਾਦ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਗੁਰਮੁਖ ਕੋ ਸਰੀਰ ਤਾਂ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ। ਅਤੇ ਗੁਰਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਗੱਲ ਹੀ ਸਰੀਰ ਤੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਵੇਖ ਆ ਸਰੀਰ ਦਾ ਮਾਣ ਕਰਦਾ ਵੀ ਮੇਰਾ ਸਰੀਰ, ਦੱਸ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਹੈ, ਇਕੱਲੀ ਇਕੱਲੀ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰ, ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੇ ਇਕੱਲੀ ਇਕੱਲੀ ਵੀ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਸਰੀਰ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਹੈ ਕੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਲ ਕੀ ਭੀਤ। ਇੱਥੋਂ ਆਰੰਭ ਤਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਲ ਕੀ ਭੀਤ, ਭੀਤ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੰਧ ਨੂੰ, ਜਿਹੜਾ ਤੇਰਾ ਸਰੀਰ ਹੈ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕੰਧ ਹੈ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ। ਜਲ ਕੀ ਭੀਤ ਪਵਨ ਕਾ ਥੰਬਾ, ਅਤੇ ਪਵਨ ਦੀ ਥੰਬੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਹਾਰਾ, ਇਹਨੂੰ ਸਵਾਸਾਂ ਦਾ ਕਹਿ ਲਓ। ਪਵਨ ਦਾ ਕੀ ਅਰਥ ਇੱਥੇ, ਪ੍ਰਾਣ, ਸਵਾਸਾਂ ਦਾ ਸਹਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕੰਧ ਖੜ੍ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸਰੀਰ। ਜਲ ਕੀ ਭੀਤ ਪਵਨ ਕਾ ਥੰਬਾ, ਰਕਤ ਬੂੰਦ ਕਾ ਗਾਰਾ, ਮਾਂ ਕੀ ਰਕਤ ਪਿਤਾ ਬਿੰਦ ਤਾਰਾ। ਮਾਂ ਅਤੇ ਪਿਓ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਰਕਤ ਹੈ, ਬੂੰਦ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਗਾਰਾ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਇਹਨੂੰ, ਅਤੇ ਇਹ ਕੰਧ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਖੜ੍ਹੀ ਹੈ। ਹਾਂਡ ਮਾਸ ਨਾੜੀ ਕੋ ਪਿੰਜਰ, ਇਹ ਤਾਂ ਪਿੰਜਰ ਹੈ ਇੱਕ, ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਗੁਰਮੁਖੋ ਪਿੰਜਰੇ 'ਚ ਤੋਤਾ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਪਿੰਜਰ ਚਿੜੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹ ਸਰੀਰ ਕੀ ਇੱਕ ਪਿੰਜਰ ਹੈ, ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਨਾੜੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਪਿੰਜਰ ਹੈ।
हाड़ मास नाड़ी को पिंजर, ये पिंजरे च रहिंदा कौन है? पंखी बसै बेचारा, साडी जीव आत्मा रूपी पंछी रहिंदा इहदे विच। जिहड़े तू अपना शरीर कहना वी इह मेरा शरीर है, बड़ा माण करदा है, ये नाड़ियां ते हड्डियां दा पिंजरा है इहदा। ते इहदा पिंजरा ना गुरमुखो, जिवें आपां कहिंदे हुंदे परत चक के देखो अंदरों विचों है की, ते जदों आपां आ हड्डियां दी ना आ मास जिहड़ा उपर मास है इहदी परत नूं आपां हटा के देखांगे ते पिंजर सारिआं दे इक्को जिही है। अंडानी अंबानी का भी उदा ही है, भावें कि अमीर आप कहने हलाकू का चंगेज खान का हिटलर वर्गियां का सारे का अंदरों हड्डिया का पिंजर इको जि है ही है, बस उपरों जिमें घर के रंग वक्ो वक्रे जे होंगे है भी किसी के घर का रंग चिट्टा है, किसी ने नीला कर लिया, किसी ने किदा का रंग कर लिया, तो वह बस रंग ही घर के रंग ही अड्डो अड्ड है। अंदरों हड्डियां मास इको जी है, अंदर अंदर हड्डियां नाड़ियां पिंजर इको जी है सारे का, यह तेरा भी नहीं है। फिर कह लगे तेरा भी नहीं है, हाड़ मास नाड़ी को पिंजर, पंखी बसै बेचारा प्राणी, क्या मेरा क्या तेरा। देख सही ये की तेरा है, कुछ भी नहीं है। हड्डियां तेरिया है, मास तेरा है, की है दस तेरा ये कुछ भी नहीं है। गुरमुख जे नज़र बार मार लीए भी जमीन मेरी है, तो गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह कहिंदे जदों खड़ के ना जमीन दे विचकार तू कहना मेरा प्लांट, तो जमीन हसदी है भी तेरा प्यो भी कहिंदा हुंदा सी मेरी, तेरा दादा भी कहिंदा हुंदा सी मेरी, कित्थे गए मेरी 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 मेरी। कैरों करते दुर्योधन से पाई, बारह जोजन छत्र चले ता देही गर्जन खाई, सर्व स्वयं की लंका होती रावण से अदकाई, रावण तो भी अधिक अमीर हैं तू नहीं ना, कुछ भी नहीं है। गुरु अंतर आत्मे झात मारीे तो कुछ भी नहीं है, जो तो बाहर देखांगे ना उदों लगता भी बहुत कुछ मेरा है, पर धर्म की खेड ता आप नड़ा गिरीवान में सिर नीवा कर देखे, तो हई अपने अंतर आत्मे झात मारन की खेड ही है जी। गुरमुखो धर्म की दुनिया है ना, वो बार देखण दी है ही नहीं है, वो तो जो ब्रह्मंडे सोई पिंडे जो खोजे सो पावे, ये तो अपने अंदर अंदर झाकण दी है। जिहड़े विज्ञानी हुंदे ने विद्वान कुछ कहिंदे ने, कहिंदे ज्ञानी ते विद्वानी च की फर्क हुंदा, एक विज्ञानी है, विज्ञानी बाहर नूं भजदा है, विज्ञान दीआं खोजां बाहर हुंदीआं ने, कहिंदा जिहड़ा बाहरों खोजदा है वह विज्ञानी है, जो अंतर आत्मे की खोज करता है विज्ञानी है, अंदर वालू तुरदा है अपने भी है की है कुछ भी नहीं है। कबीर साहब ही कह रहे कह लगे ना मोह छाण ना छापरी, ना मोह कर नहीं गाऊं मत हर पूछे कौन है, मता मैं सब कुछ का मोह छट दिता है, मैं भुल गया हाँ मेरा कोई घर नहीं है, मेरी कोई जमीन नहीं है, मेरी कोई जात नहीं है, कुछ भी नहीं है मेरा। ये क्यों? क्योंकि ये जरूरी सी, ये जरूरी सी कादे लई, मत हर पूछे कौन है, मता हरी पूछ लवे मैं कौन हाँ। मता मतदा की अर्थ है इत्थे, मता मतदा की अर्थ है शायद, सौखा लाल भी मतलब की अर्थ है शायद, शायद हरी पुछ लवे मैं कौन हाँ। पर जे मैं हंकारी बन के रहांगा, वड्डा बन के रहांगा, फिर ते गल पक्की है, जे मैं मेरी मेरी करांगा भी मेरा घर मेरी जमीन मेरी जायदाद, कहने लगे कुछ कहते फिर तो गल पक्की है भी नहीं पुछना उन्हें। इस करके मैं ये क्यों कह रही हूँ भी कुछ भी मेरा नहीं है, ना मेरा नहीं जमीन जायदाद घर छान छापरी कुछ भी मेरा नहीं, क्यों कह रहे हैं? क्योंकि मैं समझदा कि ये सब कुछ त्यागण दे नाल ही हरी दे दर दे प्रवान होया जा सकता है। मत हर पूछे कौन है, मता शायद हरी पुछ ही लवे मैं कौन हाँ,
मेरे जात ना नाओ। तो मैं समझ पै गई है कोई जात नहीं है मेरी, गर्भवास में कुल नहीं जाती, मां के गर्भ दे विच कोई जात नहीं होती। ब्रह्म बिंद ते सब उत्पाति सारे ब्रह्म दे विचों ही पैदा होंदे है। इत्थे आया ते जात बन गई, इत्थे आया ते नाम रख दिता। हिंदू दे घरे जम्मिया ते पिछे खान लग गया, सिख दे घरे जम्मिया ते पिछे सिंह लग गया। गुरु आ संताली साढ़े तक कई बजुर्ग जिउंदे ने, वह मुसलमाना दे घरे जम्मे इधरले पासे गुरमुख हो रह गए ते नाम दे पिछे सिंह ला लिया। इधरों मुसलमान दे घरे जम्मे इधर रह गए सिंह ला लिया, उधरले पासे बड़े सिखां दे घरे जम्मे उधर रह गए दुखां विच आके समस्यावां दे विच आके औकड़ां विच आके नाम पिछे खाण ला लिया, मुसलमान बन गए। तुसीं देखदे नहीं करतारपुर दे विच किन्ने ऐसे लोग आउंदे ने कहिंदे जी 80 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਭਰਾ ਭਰਾ ਮਿਲੇ। ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਮੁਹੰਮਦ ਜ਼ਹੀਰ ਹੁੰਦਾ, ਦੂਜੇ ਦਾ ਨਾਂ ਮੁਖਤਿਆਰ ਸਿੰਘ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਡੇ। ਉਹ ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਜ਼ਹੀਰ ਅਹਿਮਦ, ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਮੁਖਤਿਆਰ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਦੋਨੋਂ ਭਰਾ। ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਕੀ ਬਣਿਆ ਵੀ ਬਾਹਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੀ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਜੰਮ ਲਏ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਤ ਹਰ ਪੁੱਛੈ ਕੌਣ ਹੈ, ਮਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਹਰੀ ਪੁੱਛ ਹੀ ਲਵੇ ਮੈਂ ਕੌਣ। ਮੇਰੇ ਜਾਤ ਨਾ ਨਾਉ, ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਜਾਤ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਬੀਰ ਮੋਹੇ ਮਰਨੇ ਕਾ ਚਾਓ ਹੈ, ਇਹ ਕਿਤੇ ਗੁਰਮੁਖੜਾ ਚਾਅ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ। ਇੱਥੇ ਮਰਨ ਦੇ ਚਾਅ ਦਾ ਕੀ ਅਰਥ ਹੈ, ਸਰੀਰਕ ਮੌਤ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਰਨ ਦਾ ਚਾਅ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ। ਮਰਨੇ ਕਾ ਚਾਉ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਆਪਾ ਭਾਵ ਤਿਆਗਣ ਦਾ ਚਾਅ, ਆਪਣੇ ਹਿਰਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰੋਂ ਮੈਂ ਬੋਲਦਾ, ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਮਨ ਜਿਹੜਾ ਹੰਕਾਰੀ ਮਨ ਬੋਲਦਾ, ਉੱਥੋਂ ਉਹ ਮਰਨ ਦਾ ਚਾਅ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮਨ ਅੰਦਰ। ਆਪਾ ਭਾਵ ਤਿਆਗਣ ਦਾ ਚਾਅ, ਮੈਂ ਕੌਣ ਹਾਂ ਇਹ ਭੁੱਲਣ ਦਾ ਚਾਅ, ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਮਰਨੇ ਦਾ ਚਾਅ। ਮਰ ਜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਦੁਆਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਬਦ ਮਰੋ ਫਿਰ ਜੀਵੋ, ਸਦ ਹੀ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਰਨ ਨਾ ਹੋਈ। ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਮਰਨਾ ਕੀ ਹੈ, ਭੁੱਲ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਕੌਣ, ਇਹ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਰੱਬ ਕੀ ਹੈ। ਸਭ ਥਾਵਾਂ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਆਪਾ ਭਾਵ ਤਿਆਗਣਾ। ਤੋ ਕਬੀਰ ਮੋਹੇ ਮਰਨੇ ਕਾ ਚਾਓ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭੁੱਲਣ ਦਾ ਚਾਅ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਆਪਾ ਭਾਵ ਤਿਆਗਣ ਦਾ ਚਾਅ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਮਰੋ ਤਾਂ ਹਰ ਕੈ ਦਾਰ, ਪਰ ਸੁਪਨਾ ਵੀ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਹ, ਜੇ ਮੈਂ ਮਰਾਂ ਤਾਂ ਹਰੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਮਰਾਂ। ਅਰਥ ਕੀ ਬਣਿਆ, ਮੈਂ ਆਪਾ ਭਾਵ ਛੱਡਾਂ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਹਰੀ ਆਪਣੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਦੁਆਰੇ ਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਆਤਮਿਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜੇ ਲੋਕ ਮਰਦੇ ਆ, ਬੜੇ ਲੋਕ ਮਰਦੇ ਆਤਮਿਕ ਤੌਰ ਦੇ, ਪਰ ਕਿੱਥੇ ਮਰਦੇ ਆ, ਕਈ ਜਾ ਕੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਵੀ ਤਾਂ ਮਰਨਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ। ਅਮੀਰਾਂ ਦੇ ਜਾ ਕੇ ਲੋਕ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਰ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਮਰਨ ਦਾ ਕੀ ਅਰਥ ਹੈ, ਰੱਬ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕਿਸੇ ਹੋਰ 'ਤੇ ਆਸ ਰੱਖਣੀ ਆਤਮਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਰਨਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਆ ਲੀਡਰ ਲੋਕ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ, ਉਸੇ ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਆ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਵੀ ਜਿੱਤ ਇੱਧਰੋਂ ਮਿਲੂਗੀ, ਫਿਰ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਛਾਲ ਮਾਰ ਜਾਂਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ ਵਰਗਾ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਹੁਣ ਤੱਕ ਤਾਂ ਭੁੱਲਿਆ ਹੀ ਫਿਰਦਾ ਸੀ। ਭਾਵ ਕਿ ਥਾਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਮਰਦੇ ਫਿਰਦੇ ਆ। ਨਹੀਂ, ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਮਰਨਾ, ਜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਭੁੱਲਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮਿਟਾਉਣਾ ਹੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਹਰੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮਿਟਾਉਣਾ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ, ਉੱਥੇ ਕੀਮਤ ਪੈ ਜਾਏਗੀ। ਗੁਰੂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਭੁੱਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੌਣਾ, ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਮੈਂ ਕੌਣਾ। ਇਹ ਨੁਕਤਾ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਸਮਝੋ, ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਦਿਆਂ ਗੁਰਮੁਖੋ ਇਹ ਗੱਲ ਸਿੱਖ ਨੇ ਯਾਦ ਰੱਖਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਕੌਣਾ।
जिस दिन माता गुजर कौर अपने बच्चों सरहंद की कचहरी वल तोरती है, की कहती है, मेरे पोतियो याद रखो तुम कौन, भुलन लई नहीं कह रही, बारी तौर पर याद रखना मैं सिख हाँ, मैं गुरु के दर उत्ते ही झुकना, मैं सिख हाँ, यह सदा सिख ने याद रखना है। पर जो गुरु दर के उत्ते आ गया उदों भुल जाना है मैं कौन हाँ, उदों एको ही गल, उदों तो गुरु ने चेते रखना मैं करन की आया हाँ। कबीर मोहे जिमें जिमें एक बचन गुरु नानक साहब पातशाह का भी आंदा है, आनड़िए मानड़ा काया करे आप नड़ै कर हर रंगो की ना माने, शौ नेड़ै धन कमलिए बार क्या ढूंढै भै किया दे सलाइयां नैनी भाव का कर शिंगारो, ता सुहागण जानिए लागी जाशो तरे प्यार। उत्थे बचन आउंदा एक कहन लगे याणी बाली क्या करै जा धन कंत न पावै की करे, फिर कहिंदे जाए पुछै सुहागणी वाहे किन्नी बाती शौ पाई है। सुहागणा की हुंदियां, जिहड़ियां पति नूं प्राप्त कर बैठियां, तू उहनां सुहागणा दे कोलों पुछ, ते जदों सुहागणा कोले बैठेंगी जीव इस्त्री, जदों सिखा तू जिन्हां ने गुरु नूं पा लिया, जिहड़े गुरु दर ते झुकण वाले ने, उहनां ते पुछेगा ना तू जाके भी आनंद किवें मिलदा, दसणगे तैनूं, आप गवाई है ता शह पाई, अपने आप नू भुल के, अपने आप नू भुल के, जब तक गुरमुखो बंदा नहीं भुलेगा ना अपने आप नू गवाएगा नहीं, रब चेते नहीं रहना। गुरु अंगद साहब पातशाह का जन्म होया सी मत्ते की सरां, गुरु अंगद साहब पातशाह गुरु बने, चलदियां चलदियां जदों ये मालवी का रटन करते हैं अपने पिंड भी गए, लोगों नूं बड़ा चास भी साडे पिंड दे विच्चों जन्म लैके गुरु अंगद साहिब पातशाह भाई लैणा, गुरु अंगद बन गया, गुरां दी उहदा मालक बन गया, दूरों दूरों चल गुरमुख इलाका दर्शन करन वास्ते आया, मत्था टेकदा नमस्कारां करदा। मत्ते की सरां दा चौधरी सी इक, गुरु अंगद साहिब पातशाह नाल पढ़दा रहा सी, उन्होंने दसा किसी ने कह लगे लैना सी ना जिहड़ा अपने पिंड वाला, बड़ी सेवा कीती उहने, गुरु नानक साहब इन्ने प्रसन्न होए अपनी गुरता गद्दी दे के लैणे नूं, हुण उहनां नूं गुरु अंगद साहब कहिंदा तुसीं भी मिलो। गुरमुखो चौधरी गया, सारियां संगतां धरती उत्ते बैठियां नमस्कारां करदियां पईआं ने, गुरु अंगद साहब पलंग दे उपर बैठे, चौधरी गया, कोई नमस्कार नहीं कीती, गुरु अंगद साहिब दे जाके बराबर बह गया पलंग दे उपर, सारे सिख भी हैरान, संगतां भी हैरान, भी बराबर आके बह गए, नमस्कार कीती कोई, ते इंज आसे पासे देख के कहिंदा ना, कहिण लगा मेरे नाल ते खेड़दे रहे है, मेरे नाल ते खेड़दे रहे है, कट्ठे असीं दौड़ा भजदे रहे हैं, मेरे तो मित्र ने, बैठा रहा गल्लां मारता रहा। गुरमुख उठ के चला गया, सिखा ने बेनती की, कहन लगे पातशाह कौन सी, पातशाह कहन लगे चौधरी सी, पातशाह कोई नमस्कार नहीं की, झुकया नहीं, बराबर तुहाडे बह गया। गुरु अंगद साहब पातशाह कहन लगे भाई फिर की होया, जिमें आया सी उवें चला गया, जिमें आया सी बदकिस्मत रहा, जिमें आया सी उवें चला गया, साडे शरीर नूं देखदा रहा, भी शरीर उही है, जोत जोत नहीं देखी अंदर दी, अंदर हुण गुरु नानक बैठा है, बाहरों शरीर नूं देखदा रहा। जिद्दां इह गुरमुखो बड़े मंदे भाग ने, जिमें सिख गुरु दर ते आया उवें चला गया, हंकारी आया सी हंकारी चला गया, मैला ही आया सी मैला ही चला गया, जात लैके आया सी जात लैके चला गया, अब साखी बना के हटे हैं, धर्म राय आया सी धर्म सिंह बन के गया, दया राम खत्री आया सी दया सिंह बन के गया, हिम्मत राय आया सी हिम्मत सिंह बन के गया, गल बन गई ना,
मन की ना कर, जिमें आवें उमें थोड़ा जाना है, कुछ तो फर्क होगा। क्या पढ़ी है, क्या गुणी है, क्या वेद पुराना सुनी है, पढ़े सुने क्या होई, जो सहज ना मिले उस होई, कुछ तो फर्क पैना चाहिए ना, कुछ तो टका आना चाहिए। इस करके मैं संगतां नूं बेनती करता हूँ, जिन्ना क समा है गुरमुखो, असी लेख ही लाया करिए भी कुछ ना कुछ, तुसी 100 पंजा उधर पाने हो, 100 पंजा इधर पाने हो, कुछ तो लेके जाइए ना, कुछ तो एक अद्धी पंगती कोई पकड़ च आवे साडी गल, यतन करिया करिए। इस तरह दे नाल कबीर मोहे मरने का चाओ है, मरो तो हर कै द्वार, मत हर पूछे कौन है, मता शायद हरी पुछ ही लवे मैं कौन हाँ, परा हमारे बार, ये साडे दरवाजे ते कौन पिया, अर्थ की बनया, जे मैं सब कुछ भुल जावा शायद हरी परमेश्वर की नज़र दे विच आई जावा, उदी नज़र दे विच आई जावा, उदी कृपा दे हेठ शायद मैं आई जावा, जे मैं अपने आप नूं भुल जावा ते हो सकदा मैं उस परमेश्वर की नज़र दे विच, उदी कृपा दे विच, उदियां अखां हेठ आई जावा। मत हर पूछे कौन है, हरी पुछ ही लवे, परा हमारा बार, ये साडे दरवाजे ते कौन पिया, सतगुरु पातशाह कृपा करन। गुरमुखो एक कते गुरु पातशाह साडे ते भी तरस करन, असी भी कदे गुरु की नज़र दे हेठ आ जाइए, भुलां चुकां की खिमा। फतेह बुलाओ आपो जी, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। सतनाम श्री वाहेगुरु साहिब जी।